मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर बिल्किस शेख। आज मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट नॉलेज के दे रही हूँ। वो इम्पॉर्टेंट नॉलेज क्या है? एलर्जीज़ के बारे में। डिफरेंट काइंड ऑफ एलर्जीज़ होती हैं जो आपके सीने को जकड़ लेती हैं, नाक से पानी आने लगता है उन एलर्जी की वजह से। जिन आपकी इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपके लंग्स का मसला है, बार बार आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाती है और बार बार आप प्रॉब्लम में आ जाते हैं, तो उन तमाम चीज़ों से कुछ ऐसी हर्बोलॉजी में चीज़ें हैं जिससे आप बच सकते हैं। बाज़ लोगों को खांसी होती तो होती चली जाती, बाज़ लोग जैसे ही डस्ट में जाते हैं खांसी खांसी खांसी, बाज़ लोग जैसे ही डस्ट पार्टिकल में जाती हैं, उनके सामने कोई कपड़ा भी ऐसे खोल लें तो उनको खांसी होना शुरू हो जाती है। अच्छा, मेरे कैमरामैन को थोड़ी सी उलझन हो रही है, इसलिए रखा कि इसमें कहवा बनेगा, ठीक है? तो इधर उधर से नहीं झाँको, फिर मुझे वो होता है, ठीक है? तो मैंने पहले से ही पानी उबालने रख दिया था। अच्छा, सबसे अच्छी चीज़ जो है, अगर आपको कोई भी सीजनल एलर्जी है, उससे आप बचना चाहते हो, ये बड़ों के लिए, ये बड़ों के लिए आपने क्या करना है? आपने लेना है बनफशा के पत्ते, सही है? 2 से 3 अदद बनफशा के पत्ते लिए, उसको उबाला। उसमें आप क्या डालेंगे? पिंच गुड़। गुड़ जितना पुराना होगा इतना अच्छा होगा, एक, ठीक है? आपने थोड़ा सा छोटा सा टुकड़ा गुड़ का काट के डाल दिया, ठीक है? आपका कहवा तैयार हो गया। आपने ये पीना है। एक तो ये हो गया। अच्छा, आज मैं आपको एक ही उसमें 2-3 चीज़ें ऐसी कुछ एलर्जी की चीज़ें बता देती हूँ जो आपकी हेल्प करेगा। अच्छा, जितनी भी जड़ी बूटियाँ होती हैं उसको ज़्यादा उबालना नहीं चाहिए। जितना आप उबालेंगे वो स्ट्रॉन्ग बनता चला जाएगा। जब स्ट्रॉन्ग बनेगा तो फिर उसका फ्लेवर आपको पसंद नहीं आएगा, ठीक है? ये तो हो गया। हुज़ैफा बेटा इधर से पकड़ना, ये ले लो, ठीक है? ये हो गया एक कहवा, ठीक है? अच्छा, दूसरी चीज़, जिनको बहुत ज़्यादा खांसी होती हो वो क्या करेंगे? वो लेंगे या तो लौंग। गला ख़राब है, खराश है गले में बहुत, हर वक्त खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, खराश, तो 1 से 2 लौंग, सही है? देखिए, लौंग इसको कहते हैं। अच्छा, एक और बात बताना चाहती हूँ कि आप लोग मेरे चैनल को पसंद करें, अपने मुफीद मशवरे भी मुझे दे रहे हैं, जिसकी वजह से मैं कोशिश करूँगी कि आपके उम्मीदों पे पूरा उतरूँ। अच्छा, एक मेरे भाई आए थे, गैस्ट्रिक इश्यूज़ था, उन्होंने कहा आपने फिलफिल उठा के नहीं दिखाया, तो मैंने ये उनकी बात उन्हीं की आवाज़ में अपनी टीम तक पहुँचा दी थी। अब मैं लौंग भी उठा के आपको दिखाऊँगी। ये लौंग है, तो इस लौंग को आपने ऐसा करना है, ये मेरे उस भाई के प्यार के लिए जो आके उन्होंने मुझसे कहा कि हम आपका चैनल देखते हैं। अच्छा, लौंग कौन सी अच्छी होती है? देखिए, ये लौंग अच्छी वाली है, ठीक है? कुछ लौंग में से इसका एसेंशियल ऑयल निकाल के डाल दिया गया होता है। लौंग जितनी डार्कर कलर की होगी उतनी अच्छी होगी। लौंग लेके आपने क्या करना है? उसको चबा लेना। उसको चबाने से आप यकीन करें, एक तो आपका प्लाक नहीं लगता और ये बेहतरीन एंटीबायोटिक है, बेहतरीन एंटीबायोटिक है। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ रखी हुई है, उड़ूसा के पत्ते, बच्चों के लिए बेहतरीन है। अगर बच्चों को जैसे ही नज़ला ज़ुकाम खांसी हो, उड़ूसा के पत्ते और मुलेठी, इसका कहवा बना के देना शुरू करते हैं। ये 2 चीज़ें बच्चों के लिए, ठीक है? इसका कहवा बना के देना शुरू कर दें। अच्छा, हर हर्ब्स में हम आपको बोलते हैं कि वो अच्छा हरा होना चाहिए। ये पत्ते जब सूख के गिरते हैं तो ये अस्थमा का भी इलाज बन जाते हैं, तो इसका कहवा बना के देना शुरू कर दें। अच्छा, एक और बूटी है सत्यानाशी, ये मर्ज का सत्यानाश करती है, जहाँ लगती है उस खेत का भी कर देती है, साथ में मर्ज का भी कर देती है इसको। और ये पोलन एलर्जी के लिए बहुत अच्छा है, जहाँ पोलन एलर्जी होती है, मौसम में बहार से पहले जब फ्लावरिंग पे होते हैं और एलर्जी हो जाती है, तो देखिए ये फांक के ऊपर से पानी पीना है सुबह खाली पेट, ठीक है? और एक और चीज़ होती है कि लोग हर वक्त खांस रहे होते हैं, शदीद खांसी हो रही होती है। इतनी खांसी लंग्स की वजह से भी होती है, ओबियस लंग्स की वजह से होती है, या अगर दिल कमज़ोर हो तो भी खांसी होती है, एलर्जी हो तो भी खांसी होती है। अब और अगर बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेटेड हो तो भी खांसी रहती है। कब्ज़ की वजह से आपका गला पकड़ा जाता है, याद रखिएगा। ऐसी सूरत में आप क्या करेंगे? ये देखिए सॉल्ट, कौन सा सॉल्ट? ये वाला सॉल्ट, ठीक है? इसको हम लाहौरी नमक भी कह सकते हैं, पिंक सॉल्ट भी कहते हैं। ये आपने, हाँ अलबत्ता ब्लड प्रेशर ना हो, आजमाए हुई चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, छोटी छोटी चीज़ें मैंने रख के बताई हैं। ये देखिए,
इसको आपने चबा लेना है। जैसे मैंने मुंह में डाला, मैं इसको, ये मेरे मुंह में जब मेल्ट हो जाएगा, आप यकीन करें ये मेल्ट होगा और खांसी में आराम आ जाएगा। आजमाया हुआ, ये मैं अपने पास रखती भी हूँ। मेरे बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जो खांसी के साथ आते हैं, तो साइड पे रखा हुआ है, मैं उनको बोलती हूँ आपको ब्लड प्रेशर तो नहीं? कहते नहीं है। मैं फ़ौरन नमक उठा के उनको देती हूँ और वो दुआएं देते हुए जाते। शदीद खांसी के दौरे पड़ते हैं ना, नमक उसके लिए बहुत अच्छा है। एक और चीज़ अच्छी है, गुड़ भी बहुत अच्छा है। कुछ भी आपके पास नहीं है, आप गुड़ का कहवा बना के पिए, उससे भी एलर्जी में आपको फ़र्क पड़ता है। आज एक वीडियो में मैंने आपको इतनी सारी छोटी छोटी मालूमात दी हैं। उम्मीद करती हूँ ये मालूमात आपके लिए मुफीद साबित होंगी और आप इसी तरह मेरे चैनल को देखते रहेंगे और अपने मुफीद मशवरों से मुझे नवाजेंगे। मैं चाहती हूँ कि उस पर मैं काम करूँ। अब ये नहीं हो सकता ये मैंने आज अज़रा मजाक आप लोगों का ये लॉन्ग है, लेकिन कोई ऐसी जड़ी बूटी होगी मैं ज़रूर बताऊँगी। इसके साथ ही आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल फिर मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ।